इस तरीके से आप भी आपके 4 से 5,000 रुपये बचा सकते हो। आज क्लाइंट का फ़ोन आया था, सिस्टम में इशू आ रहा था। विज़िट करके चेक किया तो सिस्टम में एसएसडी का फॉल्ट निकला। एसएसडी को सर्विस सेंटर में लेके गया, वारंटी में था इसलिए रिप्लेसमेंट भी मिल गया। सिस्टम में आके इंस्टॉल किया, विंडोज़ और बेसिक सॉफ्टवेयर भी इंस्टॉल किए। सिस्टम एकदम सही तरीके से काम कर रहा था, कस्टमर के पैसे बच गए। इस तरीके से आप आपके भी पैसे बचा सकते हो।